बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। जी तो फ्रेंड्स, होंडा CG 125 2011 मॉडल। इंजन की हालत इंतहाई ख़राब है। इंजन से बहुत ज़्यादा स्मोक आता है। इंजन में बहुत सारी एक्स्ट्रा आवाज़ें हैं। आज की इस वीडियो में इन सारी चीज़ों को इंतहाई कम बजट में हम क्लियर करेंगे, क्योंकि कस्टमर की जानिब से हमें ये टास्क मिला है कि आपने इसको इंतहाई कम बजट में बिल्कुल क्लियर करना है। इसकी आवाज़ें भी ठीक करनी है और इसका जो स्मोक है वो भी ख़त्म करना है। तो वो कैसे ख़त्म होगा, उसके लिए सबसे पहले हमने इंजन को खोल लेना है। इंजन के बेसिक पार्ट्स खोलने हैं, जैसा कि हेड सिलेंडर, मैग्नेट साइड कवर और केम गरारी। हमने जब बाइक को स्टार्ट किया तो आपने देखा सिलेंसर से बहुत ही ज़्यादा स्मोक आया। स्मोक आने की वजह आप देख सकते हैं, पिस्टन सिलेंडर के अंदर बहुत ही ज़्यादा लूज़ हो चुका है, जिसकी वजह से जो ऑयल रिंग है वो ऑयल को कंट्रोल नहीं कर पाते और जो ऑयल है वो कंबर्शन में आके जलता है, जिससे सिलेंसर से स्मोक आती है और इंजन से ऑयल का लेवल भी कम हो जाता है। और जब ऑयल का लेवल कम हो जाता है तो इंजन में बहुत सारी प्रॉब्लम्स पैदा हो जाती हैं। सिलेंसर से बहुत ज़्यादा स्मोक आने की वजह तो हमें पता चल गई, क्योंकि पिस्टन बोर के अंदर, सिलेंडर के अंदर बहुत ही ज़्यादा लूज़ है। जो आवाज़ें आ रही थी, आवाज़ें अब आपको बता दें कि जब आपकी बाइक आइडियल कंडीशन में खड़ी हो तो उसमें चंद एक चीज़ों की ही आवाज़ें होती हैं, जैसा कि केम गरारी, राकर पिन, राकर चीड़ियाँ, टैपर्ड पट्टी, पुश रॉड, इन्हीं की आवाज़ होती है। अब इनमें से आपने चीज़ों को ट्रेस करना है और आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन सी चीज़ें डैमेज हैं। जो चीज़ें डैमेज हैं वो आपने रिप्लेस कर देनी है। जैसे कि आपको मैंने पहले भी दिखाया था कि जो सिलेंडर की पिन है, जिसे राकर पिन भी कहते हैं, वो बिल्कुल डैमेज थी। उसके बाद राकर इसके जो थे वो भी थोड़े से डैमेज थे, लेकिन उनको हमने फेस करके फिट किया है। आप देख सकते हैं क्रॉनलिफान कंपनी की हम सिलेंडर की जो पिन है, राकर पिन है, वो हम डाल रहे हैं। क्रॉनलिफान कंपनी की डालने का मकसद ये है कि कीमत भी इंतहाई मुनासिब होती है और क्वालिटी भी बहुत ही ज़बरदस्त होती है। ये देर पा चलती है। जो होंडा CG 125 होते हैं हाई प्रेशर में चलता है, इसको ज़्यादा स्पीड में चलाया जाता है, तो इस वजह से क्रॉनलिफान कंपनी के जो पार्ट्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं हमें, और उसके साथ साथ हमें कीमत भी बहुत ज़्यादा मुनासिब मिल जाती है। अब राकर पिन को आपने ऑयल लगा के सिलेंडर के अंदर राकर्स के बीच में फ़िट करना है। ऑयल लगाए बगैर आपने फ़िट नहीं करना और कोशिश करनी है जो रिंग आपने डाला है उसके ऊपर भी आपने ऑयल लगा लेना है। और राकर्स फ़िट करने से पहले आपने नीचे वाशल भी रख लेनी है। अब फ़िट करने के बाद आपने चेक कर लेना है, क्योंकि राकर जो हैं वो पुरानी है, काफ़ी घिसी हुई थी, उनको हमने रिपेयर किया है। अगर इनके अंदर एक्स्ट्रा प्ले हो, जैसा कि अभी आपको नज़र आ रही है, तो फिर आपने ये वाले राकर नहीं फिट करने। इन राकर्स को आपने निकाल देना है। आप चाहें तो न्यू मॉडल्स के राकर भी फिट कर सकते हैं, जैसा कि हमने फिट किया है। अब ये न्यू मॉडल्स के राकर हैं। पहले आप देख सकते थे वो ओल्ड मॉडल के राकर थे, क्योंकि ये 11 मॉडल है, तो अब हमने न्यू मॉडल के राकर फिट किए। हमने इसका जो पिस्टन है वो भी रिप्लेस कर दिया है, क्योंकि पिस्टन बहुत ज़्यादा लूज़ था, तो सिलेंडर का हमने बोर करवाया। 100 नंबर का हमने पिस्टन इसका न्यू डाल दिया है। अब इसकी हमने बेसिक चीज़ें ही रिप्लेस की हैं, जिसमें केम गरारी इसकी हमने रिप्लेस की है, पिस्टन किट इसकी हमने रिप्लेस की है, राकर पिन और राकर की चीड़ियाँ। अब ये चीज़ें हमने रिप्लेस की है। सिर्फ इन्हीं चीज़ों का हमें फॉल्ट नज़र आया। ये चीज़ें रिप्लेस करने के बाद हम आपको वीडियो के एंड में इसका एक्सपेंस भी बताएंगे, आपको साउंड भी चेक कराएंगे और स्मोक भी चेक करवाएंगे कि अभी स्मोक आ रहा है या नहीं आ रहा। तो सबसे पहले आपने राकर्स फिट करने हैं, उसके बाद पिस्टन के अंदर रिंग फिट करने के बाद आपने सिलेंडर के अंदर पिस्टन को फिट कर लेना है। केम गरारी रिप्लेस कर लेनी है। अब इन चीज़ों की अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं कि केम गरारी को किस तरह से रिप्लेस किया जाता है, तो वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पिस्टन के अंदर रिंग्स किस तरह से फिट किया जाते हैं, इसकी भी डिटेल से वीडियो अपलोड की हुई है। अगर ये वीडियो आप देखना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, काइंडली जाके ज़रूर वॉच करिएगा। क्योंकि ये वीडियो हमने आपको जस्ट बताना है कि बाइक की पहले वाली कंडीशन क्या थी, हमने बहुत ही थोड़ी सी चीज़ें रिप्लेस की और बाद में बाइक की कंडीशन कैसी होती है और इन थोड़ी सी चीज़ों का कितना खर्चा आ जाता है, ताकि आपकी बाइक में इस तरह का प्रॉब्लम हो तो आपको पता हो कि आपने क्या काम करवाना है और उस काम पे कितना खर्चा आ सकता है। बहुत सारे दोस्त हमसे हमारी शॉप का एड्रेस पूछते हैं, तो हमारी शॉप का एड्रेस है पाक बाइक रिपेयरिंग सेंटर, दारुल सकीना रोड, बहादुर टाउन, झंग सदर। अगर आप गूगल क्रोम पे सर्च करेंगे कि पाक बाइक रिपेयरिंग सेंटर शॉप एड्रेस, तो आपको हमारी शॉप की लोकेशन भी मिल जाएगी।
जाएगी, जिससे आसानी आप हमारी शॉप पे आ सकते हैं। और आपकी बाइक में जो भी मेजर से मेजर प्रॉब्लम हो वो इंशाल्लाह हम आपको कंप्लीट करके देंगे। हेड सिलेंडर केम गरारी मुकम्मल तौर पे फिट करने के बाद आपने सारे बोल्ट्स को अच्छी तरह टाइट कर देना है। टैपर्स की एडजस्टमेंट करने के बाद आपने टैपर कवर लगाए बगैर बाइक को स्टार्ट करना है ताकि आप ऑयल पंप चेक कर सकें। जैसे ही ऑयल ऊपर आए तो आपने बाइक को टैपर कवर लगा के फिर स्टार्ट करना है। अगर आपकी बाइक में भी इस तरह के प्रॉब्लम्स हैं और इसी तरह का आप काम करवाना चाह रहे हैं तो 5 से 6 हज़ार रुपये में आपकी बाइक का ये सारा काम हो जाएगा। आप देख सकते हैं सिलेंसर से स्मोक आना भी बंद हो चुका है। अब पिस्टन न्यू डाला है तो इसकी थोड़ी सी रनिंग करेंगे तो इंशाल्लाह ये बहुत देर बाद चलेगा, इसकी लाइफ भी ज़्यादा होगी अगर आप ऑयल टाइम पे चेंज करवाते हैं। तो इंजन के अंदर से आवाज़ें भी ख़त्म हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं साउंड भी बहुत ही ज़बरदस्त हो चुका है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।